आओ आओ जाते हैं, आओ आओ आओ। रास्ता तो सही है भाई। हेलो गाइज, वेलकम बैक टू द माय चैनल सारस ब्लॉग्स एंड ट्रैवल्स। फ्रेंड्स मु बर्तमान अच्छी रानी डुडुमा वाटरफॉल। तो फ्रेंड्स रानी डुडुमा वाटरफॉल आपन को पड़ो कोरापुट रु आपन सिमिलीगुड़ा जी, सिमिलीगुड़ा रु नंदपुर लाइन जदि जी ताले नंदपुर रु आपन को 2 किलोमीटर पड़ो रानी डुडुमा। एंटर एरिया पड़ी पहाड़ भीतर एरिया। तो आज मु आपन को रानी डुडुमा देखेबी, चलतु जीवा। आपण को देखा गेट, से गेट पाखे गाड़ी पार्क करचु। पार्क करके बर्तमान तो चल चल जाऊँ। गेट पाखर आपण को मिनिमम समथिंग 400 मीटर चलिया पड़ो। गेट रे कहूले मु जानी पर्टिकुलर 400 मीटर चलिक जावाक पड़ो। तो बर्तमान चलिक जाऊँ। आपण को टिके एरिया रो लोकेशन टिके देखे देवी केमती अच्छी देखी नियंतु। मु तो फर्स्ट टाइम आसी रानी डुडुमा वाटरफॉल को। जदि आपण मैंने आसवाक चाहते तो आसीपारती, बहुत भल प्लेस है। यहाँ पे छोटा सा एक पार्क बनाया गया। ये गोटे छोटिया पार्क बनाई, आप मैंने देखिपे। बहुत सुंदर अच्छी, माने एते एंटर एरिया भितर एते डेवलप होइची, माने बहुत भल लगुच। हाँ फ्रेंड्स मु फर्स्ट टाइम आसी वाटरफॉल को। तो चलतु लेट करवा जीवा वाटरफॉल को। भाई प्लेस तो बहुत भल अच्छी। एबे बस वाटरफॉल देखियार अच्छी। आई थिंक पहुँची गलु आमे। तो चलतु जल्दी जल्दी चलिक जीवा वाटरफॉल को। वाटरफॉल पहुँचला पर ही कथा बा। नहीं है क्या, इसका तिल्ली जैसे होगा ना फिर इसको। ओ यार ये तो भूल ही गया, इसका बनाना था वीडियो। तो फ्रेंड्स फाइनली आम पहुँची गलु वाटरफॉल। आउ ये हूँ वाटरफॉल रो एंट्रांस। तो चलतु शीघ्र शीघ्र जीवा। आउ किछि बाट चलिया पड़ो। एठू मत पानी साउंड शुभिलानी। एठाकार लोक कहवा अनुजाई एठू प्रतिदिन बहुत लोक आसती। आज अच्छा लोक।
फ्रेंड्स ठीक आहरी एतिक बाट चलिक आसला आहरी पाँच चढ़िया पड़े तो चलतु फटाफट पाँच चढ़ी नवा। तो फाइनली आम वाटरफॉल पहुँची गलु।